मेरे नी में दिक्कत है एक्सीडेंट के बाद से। Yes. Easy. Relax. Easy. छोड़ो। वेलकम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर जीतू मिश्रा। मेरे साथ मिस्टर मयंक है। मयंक 26 साल के हो? 27 ईयर्स का है। ये बिजनौर से है। अपनी दिक्कत बताओ, क्या दिक्कत? मेरे नी में दिक्कत है एक्सीडेंट के बाद से। एक्सीडेंट के बाद से जब हमने इनका असेसमेंट किया तो हमें पता चला कि इनके नी के साथ साथ इनके पाँव, एक ही पाँव पे सारा वेट आ रहा है, वो भी एक्सीडेंट के बाद से। तो इस पाँव की तरफ वेट आने की वजह से इनकी पूरी राइट साइड की जो चेन है वो बहुत ज्यादा टाइट हो गई है पूरी। तो हमने इनकी बैक भी देखी, बैक भी बहुत ज्यादा स्टिफ थी। जैसे ही नी का ट्रीटमेंट खत्म किया फर्स्ट डे और हमने जैसे ट्रीटमेंट स्टार्ट किया, मुझे पता चल गया कि ये प्रॉब्लम ऊपर तक जा रही है। कंप्लेन इनके नी में है कि नी अगेन इज अ मोबाइल पार्ट, सबसे ज्यादा जो यूज होता है सुबह से शाम तक। तो हमने पूरी बैक का भी ट्रीटमेंट उसी दिन से स्टार्ट कर दिया था, है ना मयंक? यस सर। है ना? तो मयंक आज आपका 5वां दिन है, 6ठा दिन है? आज मेरा 6ठा दिन है। मयंक कैसा महसूस हो रहा है? मेरा नी में तो काफी आराम है, लेकिन बीच बीच में हल्का है जब मैं ज्यादा वर्क कर रहा हूँ। हाँ। उस बीच वैसे आराम काफी है। मैंने मयंक को फर्स्ट डे इंसोल दे दिया था। हाँ, और मयंक को मैंने पहले 3 से 5 दिन आने के लिए कहा था, बट क्योंकि ये दिल्ली में रुक सकता है तो अगले 3-4 दिन के लिए और कंटिन्यू कर रहा है। और क्योंकि ये काफी पुरानी दिक्कत है, कुछ टाइम से ही चल रही है, तो प्रेशर धीरे धीरे ही हटेगा, तभी धीरे धीरे नी बेटर होगा। और मैंने इसको ये बताया था जब भी ये ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी इनिशियली कर लेगा तो ये पेन वापस आएगा, क्योंकि मसल की भी अपनी मेमोरी होती है। इंसोल से वो करेक्ट तो हो रहा है, वेट डिस्ट्रीब्यूट तो हो रहा है, लेकिन मसल तो वापस उसी पोजीशन में जाने की कोशिश करेगा। अब बैठोगे वैसे ही, खड़े भी वैसे ही रहने की कोशिश करोगे। तो ये है मयंक की स्टोरी। मैं मयंक का एडजस्टमेंट दिखाता हूँ। आप सबको कोई भी सवाल हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में पूछें, वीडियो को एंड तक देखते रहें और जस्ट कीप आस्किंग मोर क्वेश्चन। हाउ मयंक? तो अगेन इसकी बैक के बारे में बताऊंगा। एक अच्छी चीज, ये लंबी बैक है, टॉल बैक इसको बोलते हैं। जब बैक में कोई भी इस तरह का कर्व नहीं होता तो सबसे अच्छी बैक इसी को बोलते हैं। जब हम लेटते हैं तो जिस तरह से ये निकलता है शोल्डर बाहर, इसको हम स्ट्रॉन्ग शोल्डर्स बोलते हैं, बड़े शोल्डर्स नहीं बोलते। दोनों तरफ इसके शोल्डर्स उतने ही स्ट्रॉन्ग हैं, बट कई बार ये बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, पीछे चले जाता, तब हम उसको वीक शोल्डर बोलते हैं। और देखिए हम इन दोनों शोल्डर्स के बीच में मेरे हाथ से भी ज्यादा गैप है, यानी कि मैं 1.5 हाथ का गैप है। दैट मीन्स इसकी इतनी चेस्ट की चौड़ाई है, तो विच इज फैंटास्टिक। ये जो भी करता है, इसका पोस्चर ठीक है, इसके मसल्स, इसकी चेस्ट, सारी चीजें बढ़िया हैं। और बैक में जब मैं जाता हूँ इस वक्त तो मुझे इवन पेल्विस फील हो रही है कि दोनों ऐसा ही जॉइंट एक ही लेवल पे हैं। और पाँव की तरफ जाता हूँ मैं, घुटने मोड़ लो, तो ये समझ आ रहा है कि इस तरफ ज्यादा वेट डालता है, इस तरफ कम डालता है, इधर गड्ढा ज्यादा है, इधर गड्ढा कम है। ये सब चीजें आप अपने आप घर पे अपनी वीडियो बना के चेक कर सकते हो, समझ सकते हो कि कहाँ गड्ढा कम है। जहाँ गड्ढा कम है उसी पाँव पे आप सारा वेट डालते हैं। जहाँ गड्ढा ज्यादा है, आर्च ज्यादा है, वहां पे वेट आप कम डालते हो। और जहाँ वेट कम ज्यादा डाल रहे हो उसके अपोजिट वाले ही घुटने में आपको जनरली दिक्कत आएगी या प्रॉब्लम आएगी। अगर ये पाँव मुड़ रहा है ज्यादा तो वेट आपका इस वाले पाँव पे जाएगा। ये चीज बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अब मैं एडजस्टमेंट करता हूँ इसका। इजी, रिलैक्स, इजी, टर्न मेरी तरफ। और कई लोग इस वीडियो को एंटरटेन पर्पस के लिए भी देख रहे होंगे, तो एंटरटेनमेंट के साथ साथ आप इसको नॉलेज शेयर भी कर सकते हैं लोगों के साथ, ताकि जिनको एक्चुअली में दिक्कत होगी वो इसको आगे शेयर करें। इजी, इजी, उस तरफ, इजी, सीधा ऊपर जाएंगे, इजी, इजी, छोड़ो, बहुत टाइट है, घुटने रिलैक्स, इजी, छोड़ो, इजी, इजी, छोड़ो, छोड़ो,
साइड छोड़ो धीरे छोड़ो इजी छोड़ो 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 एक और धीरे छोड़ो टाइट हो रहे चलो नहीं चल रहा आ जाओ। तो बहुत ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बस आप लोगों से इतनी गुजारिश है, पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक शेयर करना ना भूलें। आपके आसपास कोई भी आदमी लचक के चलता है, घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, तो सिर्फ डॉक्टर जीतू मिश्रा आपको याद रहना चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग अस।